بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال في موضع آخر إن الصفا والمروة من شعائر الله من حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما من تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم صدق اللہ العظیم. محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تعالیٰ شانوں کا بھی اپنا فضل و کرم اس کا احسان ہے نہ ہم تمام کو کچھ دین کی بات کہے اور سننے کے لیے قبول فرمایا اور آگے ہو کے بیٹھے ہیں. دوستو جو وہ یہ جو مہینہ آنے والا ہے یعنی ذیلحج کا مہینہ، حج کے سلسلے میں کچھ بات چل رہی تھی، کچھ باتیں سامنے آئی بھی تھیں کہ کن لوگوں کے اوپر حج فرض ہے اور ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے، حج کے بڑے فضائل ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جو آیت کریمہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بیت اللہ شریف کا حج کرنا ہر ایسے مومن کے لیے ضروری ہے جو وہاں تک جانے کی استطاعت رکھتا ہو. من استطاع الیہ سبیلا، جو وہاں پر پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو. یہ پرانے زمانے میں اس طریقے سے ہوا کرتا تھا کہ جیسے جس کے پاس سواری ہو اور خرچہ ہو کہ وہ راستے کے خرچ کو برداشت کر سکتا ہے اور وہاں جانے کے بعد وہاں کے خرچ کو برداشت کر سکتا ہے اور اس کے واپس آنے تک اس کے گھر والوں کا خرچ جو ہے بآسانی اس کا گزارا ہو سکتا ہے، تو ایسے ہر ایمان والے کے اوپر حج کرنا فرض ہوتا تھا. پچھلے زمانے میں ایسے ہر ایمان والے کے اوپر حج کرنا فرض ہو جاتا تھا جس کے پاس سواری کا انتظام ہو. اب اس وقت کی سواری کیا ہوتی تھی، کسی کے پاس اونٹ ہے، کسی کے پاس گھوڑا ہے، یا کسی کے پاس خچر ہے، یعنی جس کے اوپر وہ سواری کر سکتا ہے. پچھلے زمانے میں سواریاں اسی چیزوں پر ہوا کرتی تھی، تو لوگ اپنا سامان سفر لاد کر قافلے کے اعتبار سے کئی کئی لوگ ساتھ میں جو ہے چلا کرتے تھے اور وہاں پہنچنے تک اور اسی طریقے سے پورا قافلہ ساتھ میں جو ہے حج کر کے واپس آتا تھا. اور اس دوران گھر والوں کا خرچ بھی، گھر والوں کا گزارا ہو جاتا تھا. اس طریقے سے پچھلے زمانے میں حج ہوا کرتے تھے. اب جو ہے ایسا نہیں ہے، بلکہ اگر آپ پچھلے زمانے کی تصویریں کچھ دیکھیں گے تو آپ کو اس بات کا یعنی علم ہو جائے گا، ہو سکتا ہو بھی کہ اس زمانے میں اونٹوں پر بھی طواف ہوا کرتے تھے، لوگ اونٹ پر بیٹھے ہیں طواف کر رہے ہیں، کوئی گھوڑے پر بیٹھا ہے طواف کر رہا ہے، علی اپنے گھوڑے کے ساتھ وہ لوگ طواف کر رہے ہیں. تو اتنی زیادہ آسانیاں نہیں ہوا کرتی تھی، لاکھوں میل دور سے لوگ سفر کر کے ٹھنڈی گرمی برسات ساری چیزوں کو برداشت کرتے ہوئے کھاتے پیتے اوڑھتے بچھاتے اور رہتے، بیمار ہوتے صحیح ہوتے، اس طریقے سے لوگ جو ہے پہنچا کرتے تھے. اور اس میں بہت سارے قافلوں کو چھوٹ بھی جایا کرتے تھے، واپسی تک وہ لوگ نہیں ملتے تھے. پھر ایسا ہوتا ہے پیچھے کوئی دوسرا جو قافلہ آ رہا ہے ان لوگوں کے ساتھ ہو جایا کرتے تھے. وہاں پر پہنچنے کے بعد وہ اپنے قافلے کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، کبھی ملتے ہیں کبھی نہیں ملتے ہیں، تو یہ ساری صورت حال ہوا کرتی تھی. تو یوں فرمایا کہ جس کے پاس وہاں تک پہنچنے کی استطاعت ہو. تو استطاعت میں کیا چیز آتی ہے کہ میں کس طریقے سے وہاں پر پہنچ سکتا ہوں کہ اس کے پاس وہی سواری ہو، اونٹ ہے گھوڑا ہے جس کے اوپر عام طور پر لوگ سفر کیا کرتے ہیں،
तो अगर वो सामान्य सफर उसके पास है और इस दरमियान वो घर के खर्च को बर्दाश्त कर सकता है और अपने सफर के खर्च को बर्दाश्त कर सकता है, यानी वहां तक जा सकता है और सारे अरकान को पूरा करके वापस आ सकता है बआसानी, आसानी के साथ इस तरीके का माहौल उसे मिल जाए कि सारे काफिला तैयार है, इस तरह 40-50 आदमी तैयार है और मेरे पास इस तरह इतना सामान है कि मैं आराम से जा सकता हूँ, फिर भी अगर न जाए तो याद ये उसकी गलती है। ऐसे मौके को बड़ी फरमाया अल्लाह ताला ने इसके ऊपर हज को फर्ज फरमा दिया है, अब इसे जरूर भी जरूर जाना चाहिए और अपना जो फरीजा है इस फरीजे को मुकम्मल करके वापस आना चाहिए। तो ये तो पिछले जमाने में हुआ करता था, लेकिन दोस्तों लोगों जमाने के बदलने के अखबार से अखबार भी बदलते रहते हैं, जिस तरीके से जमाना बदलता है तो अखबार भी दोस्तों को बदलते रहते हैं। अब अगर कोई यूं कहे कि इसके पास ऊन है, घोड़ा है, उससे लेके कोई सामान्य सफर है, उसके ऊपर हज फर्ज हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। बल्कि अब जो है जिस तरीके से जमाना बदला है और सारी चीजें जरूरी हो गई है और एक मुल्क से दूसरे मुल्क में दाखिल होने के लिए जरूरी चीजें जो है लगती हैं, जिस जमाने में ऐसा नहीं हुआ करता था, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाने के लिए किसी चीज की जरूरत नहीं है, आप जब चाहे जाए और जब चाहे वापस आ जाए, तो कोई रोक टोक नहीं हुआ करती थी, कोई पूछताछ नहीं हुआ करती थी, तो उस जमाने के अतबार से वो सारी चीजें थी। लेकिन दोस्तों जिस तरीके से जमाना बदला है तो अखबार भी बदले हैं। अब यूं कहा जाएगा कि जिसके पास जो है पासपोर्ट वगैरह की दिलाने की सारी चीजें हैं वो सारी चीजें हों और जाने के लिए जो जो चीजें जो जो जितने रकम जितनी जरूरत है वो सारी रकम तुम्हारे पास है और उसकी जो जरूरी कार्रवाइयां हैं वो सारी कार्रवाई आपको पूरा करना जरूरी है, तब ये होता है कि आपके ऊपर ऐसे मौके पर आपके ऊपर हज जो है फर्ज हो जाए। कैसे कि जिस तरीके से जाया जाता है एक मुल्क से दूसरे मुल्क में दाखिल होने के लिए क्या चीज जरूरी है, सबसे पहले उसका पासपोर्ट जरूरी है और उस ममालिक का एग्रीमेंट जो हुआ करता है, जैसे वीजा, आपके पास पासपोर्ट है लेकिन वीजा नहीं है, आप नहीं जा सकते, इसलिए कि दूसरे मुल्क में दाखिल होने के लिए जरूरी है कि आपके पास पासपोर्ट हो, लेकिन वो मुल्क वाला आपको इजाजत दे कि आप हमारे मुल्क में आ सकते हैं, उसको वीजा कहा जाता है। तो वीजा आपके पास हो तो उस मुल्क ने आपको इजाजत भी दी हुई है कि आप हमारे मुल्क में आ सकते हैं, तो उसकी इजाजत होती है जिसको वीजा कहा जाता है, वो वीजा जो आपके पास हो आपने जो जो जरूरी कार्रवाइयां हैं उन जरूरी कार्रवाइयों को आप करेंगे तो फिर क्या होगा, आप कर सकते हैं और इतने खर्च को आप बर्दाश्त कर सकते हैं और वहां जाकर के वापस आने तक आपके घर का खर्च जो है घर वाले आराम से उठा सकते हैं, तो फिर क्या होगा, ऐसे मौके पर आपके ऊपर जो है हज फर्ज है। इसमें यह नहीं कहा जाता है कि जिसके ऊपर ज़कात फर्ज है उसके ऊपर हज भी फर्ज है, ऐसा नहीं है, बल्कि ज़कात तो 35-40 हज़ार के ऊपर जो है ज़कात फर्ज हो जाती है, वो शख्स शरीयत मुतहरा की नजर में मालदार हो जाता है, चाहे दुनिया उसे गरीब समझती रहे, दुनिया उसे कमतर समझती रहे, लेकिन ऐसा नहीं, बल्कि हकदार शानों की नजर में ऐसा शख्स है मालदार होता है और उसके ऊपर जो ज़कात फर्ज हो जाती है। लेकिन हज फर्ज नहीं होता है कि हज फर्ज होने के लिए 40-50 हज़ार कोई चीज नहीं, अब तो जैसे जैसे और महंगा हो गया है, बल्कि आप ये समझे कि हज जब कम होगा, हज में जितनी रकम अब लग रही है आगे चल करके जब कम होगा जब हम जाएंगे, ऐसा नहीं है, बल्कि आगे और बढ़ेगा, हज की रकम अभी आगे और बढ़ेगी, रकम कभी कम नहीं होती, जितने माल के अंदर जितनी रकम के अंदर अभी लोग उम्रा कर रहे हैं, किसी जमाने के अंदर लोग इतने में कई कई लोग हज पर लिया करते थे, लेकिन अभी तो उम्रा करना मुश्किल है। आप किसी पुराने शख्स से पूछो कि आपने कितने में हज किया है, कि हमारे 75,000, 80,000, 1,00,000 ऐसे ऐसे में लोगों ने हज पर लिए, अब इतने में लोग उम्रा किया करते हैं, तो जितने में लोग अभी उम्रा कर रहे हैं किसी जमाने में लोग इतने ही रकम के अंदर हज पर लिया करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, बल्कि अब जो है ज्यादा रकम लगती है, बल्कि आने वाले जमाने में उससे भी ज्यादा लगेगी। तो इसलिए जितनी रकम जरूरी है और उसके पास है, तो दोस्तों जरूरी सबसे पहला वो काम ये करें कि अल्लाह ताला से वो नियत करें और नियत ये करें
कि मुझे हर हाल के अंदर हज के लिए जाना है और उसके लिए जो जो चीजें जरूरी है उन जरूरी चीजों को मुकम्मल करें। ले जाने का काम अल्लाह ताला का है, लेकिन दुनियावी चीजें जो जरूरी है उन जरूरी कामों को आप पूरा करेंगे तो दोस्तों क्या होगा कि आपके लिए अब जाकर जो है पक्की नीयत है, वरना नीयत हर इंसान की है, आपके लिए हमारे लिए हर अदना से अदना ईमान वाले की नीयत है, लेकिन उसके पास इतनी वसात नहीं है कि वो जरूरी कार्रवाइयों को पूरा कर सके। तो नीयत तो हर इंसान की है, नीयत पक्की नीयत उसको कहा जाता है कि वहां पहुंचने की जो जरूरी चीजें हैं उन जरूरी चीजों को जो दुनियावी तौर पर जरूरी है उन चीजों को उन कार्रवाइयों को पूरा करें। जैसे हज कमीज़े इस फॉर्म मिलता है उस फॉर्म को पूरा करें, इसी तरह से जितनी रकम जमा करनी हो रकम को जमा करें और जो जो चीजें वहां पर जमा करनी है उन चीजों को जमा करें, तब यूँ कहा जाएगा हाँ अब ये जो है इसकी पक्की है, अब इसमें जो जरूरी कार्रवाइयाँ हैं वो जरूरी कार्रवाइयों को पूरा करके अल्लाह ताला के ऊपर छोड़ दिया है। तो जब बुलावा आएगा जब मैं चला जाऊँगा ये सारी कार्रवाइयाँ मेरी तरफ से जो थी जरूरी जो है वो पूरी हो गई। तो इसलिए दोस्तों जिन लोगों को अल्लाह ताला ने कितनी माल के अंदर वसात अता फरमाई है कि वो लोग वहां पर आसानी से जा सकते हैं और जाने के बाद वापस आ सकते हैं और इस दरमियान घर के खर्च को लोग मुकम्मल कर सकते हैं, तो जरूरी उनके लिए है कि हज की जरूरी कार्रवाइयों को पूरा करें ताकि अल्लाह ताला ने जल्द से जल्द वहां पर बुलाए और ये फरीज हज उनका मुकम्मल हो सके। वरना न करने के बहुत सारे बहाने हैं, आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा हीले बहाने तलाश करना, अल्लाह ताला ने एक फर्ज आपके ऊपर आयद किया है और पांच अहम अरकान में से एक रुकन हज है। इस तरीके से ईमान जरूरी है, नमाज जरूरी है, रोजा जरूरी है, ज़कात जरूरी है, इसी तरीके से हज भी जरूरी है। ज़कात वालों के ऊपर ज़कात फर्ज है, हज वालों के ऊपर हज फर्ज है और नमाज वालों के ऊपर नमाज फर्ज है और नमाज हर ईमान वाले के ऊपर फर्ज है। रोजा साल में एक महीने के लिए फर्ज है, इसी तरीके से जो हज जिंदगी में एक मरतबा फर्ज है। अल्लाह ताला जितनी मरतबा बुलाए उतनी मरतबा वहां पर जाए, लेकिन पहला हज जो है दोस्तों वो फर्ज है। अपनी तरफ से आप जो पहला हज मुकम्मल करें, अल्लाह ताला वसात अता फरमाए हर साल जाए, हर तीन साल में जाए, हर पांच साल में जाए, हर दस साल में जाए, लेकिन अपना पहला हज जो है वो तो आप पहले मुकम्मल करें जो फर्ज है। वरना बहाने आप लोगों को देखेंगे कि ये क्या बहाना है कि अभी दूसरे जो फराइज है वो पहले मुकम्मल कर लें। जैसे दूसरे फराइज का मतलब, अरे माँ बाप के हुकूक जरूरी है, पड़ोसियों के हुकूक जरूरी है, ये सारी चीजें हमसे पूरी नहीं हो पा रही, आप आज की बात कर रहे हैं, नहीं नहीं बल्कि इन सारी चीजों के साथ अल्लाह ताला ने जो फर्ज है जो पांच अहम बुनियादी रुकन में से एक रुकन है उसको जो फर्ज फरमाया है इन सारी चीजों को नहीं देखा जाएगा, बल्कि सबसे पहले आप अपने इस फर्ज को मुकम्मल करें। हो सकता है उस बरकत की वजह से अल्लाह ताला तमाम फराइज आपके मुकम्मल करवा दे, जिंदगी में तब्दीली आ जाएगी। दूसरी चीज के तो ये बहाना होता है कि अभी दूसरे फराइज जो है माँ बाप के हुकूक है, पड़ोसियों के हुकूक है, भाई बहन के हुकूक है और इसी तरीके से जो सारी चीजें जरूरी है वो तो हमसे मुकम्मल होने की है और चले चले हज पढ़ लें, तो ऐसा नहीं होता है। बल्कि उन सारी चीजों के साथ अगर ये चीजें नहीं भी पूरी हो रही पहले आप अल्लाह ताला के घर की ज़ियारत करके आ जाए, अपना हज मुकम्मल कर लें एक बार। दूसरी चीज ये है कि जिस तरीके से हज फर्ज है उसी तरीके से नमाज और रोजा भी फर्ज है, तो नमाज रोजा तो हमसे हो नहीं रहा है आप चले हज की बात कर दें, नहीं नहीं बल्कि नमाज भी जरूरी है, रोजा भी जरूरी है और हज भी जरूरी है। जब आपके ऊपर हज अल्लाह ताला ने फर्ज फरमा दिया है तो आप हीले बहाने न करें, बल्कि हज का मामला ऐसा है कि मुकम्मल 40 दिन 45 दिन मुकम्मल आपको मक्का मुकर्रमा में मदीना मुनव्वरा में रहना पड़ता है। भाई कौन सा शख्स ऐसा होगा जिसका ऐसा पत्थर दिल होगा कि मक्का मुकर्रमा बेतुल्लाह शरीफ को देखने के बाद भी उसका दिल न पिघले, मदीना मुनव्वरा को अपनी आंखों से देखने के बाद भी उसका दिल न पिघले,
ऐसा कौन सा शख्स होगा जिसका दिल वहां भी ना पिघलेगा। युअर खाने काबा को पहली मरतबा जब उसकी नजर पड़ी है, अल्लाह ताला से जो मांगेगा रब्बे जिलाल उसे अता फरमा देंगे। और वहां पर देखा है बहुत सारे लोग जो चीखे मार मार करके रो रहे, कभी जिंदगी में रोना नहीं आया, लेकिन जैसे ही उनकी नजर बेतुल्लाह के ऊपर पड़ी है, वो तो उन्होंने तस्वीरों में देखा था और न जाने कहां कहां देखा था, लेकिन जैसे ही उनकी नजर बेतुल्लाह शरीफ के ऊपर पड़ी है उनके आंसू नहीं उतरे। ये क्या चीज है? जिंदगी की तब्दीली है। अल्लाह ताला उस चीज से जिंदगियों के अंदर तब्दीली लाते हैं। इसीलिए मैंने कहा जाता है कि पहली नजर जब पड़ेगी आपके बेतुल्लाह शरीफ के ऊपर, आप रब्बे जिलाल से जो मांगेंगे अल्लाह ताला आपको अता फरमा देंगे। जरूरी ऐसे मौके के ऊपर आप उम्मत के लिए कुछ मांगे, अपने आप के लिए मांगे, अपने खानदान के लिए मांगे, और सारी उम्मत को ऐसे मौके के ऊपर अपनी दुआओं में याद रखें। और बेतुल्लाह शरीफ को देखने का मुस्तकिल सवाब है। एक आदमी वो है जो घर के अंदर नफले पढ़ रहा है, कुरान करीम को तिलावत कर रहा है, लेकिन एक शख्स वो है जो बेतुल्लाह शरीफ खाने काबा को बराबर जो है मोहब्बत भरी निगाहों से देख रहा है। फरमाया वो शख्स जो अफजल है, अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को माफ फरमा देते हैं, और वो उस दिन ऐसा है जैसा कि उसकी माँ ने उसको जना है। आज उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं है, सारे गुनाहों पर अल्लाह ताला ने उसके धुल दिए। तो ये बहाने बनाना कि पहले नमाज के जो है आदि, नमाज जो है पाबंद हो जाए, रोजों के पाबंद हो जाए, फिर चलेगी हज पढ़ने, ऐसा नहीं है। बल्कि अल्लाह ताला जिंदगियों के अंदर कुछ टर्निंग पॉइंट लाते हैं, जिंदगियों की तब्दीली के लिए कुछ मौके लाते हैं। वो मौका उसकी नजर में दूसरों को ऐसे मौके को जो है छोड़ना नहीं चाहिए, या उसे मौके को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ऐसे मौके जिंदगियों में कम आते हैं कि अल्लाह ताला ने सारी सितात अता फरमा दी, माल अता फरमा दिया। ये माल भी अल्लाह ताला की अमानत है, इस अमानत को सही जगह पर खर्च नहीं करेंगे तो दोस्तों याद रखे ऐसी जगहों पर जाएंगे और इस तरीके से हमारा हश्र होगा जिसका हमें अंदाजा भी नहीं होगा। और यूं कहना कई बच्चियों की शादियों का मसला है, या फिर यूं कहना कि पहले हम अपने माँ बाप को हज कराएंगे उसके बाद खुद करेंगे, ये पहला नंबर है। तो सुनो, ये पहला नंबर है कि आप सबसे पहले जरूरी है कि अल्लाह ताला के घर की जियारत, हज बेतुल्लाह, हर शख्स जो चाहता है कि मैं वहां पर पहुंचूं, अपने माँ बाप को हज करा ले, उसके बाद जो इस्तिदाद को खुद करें, लेकिन इस कदम में अपने आप को आगे बढ़ना है। इस बात से पीछे रहना कभी माहौल नहीं है, हमारे घर का माहौल इस तरह का नहीं है, बच्चियों की शादी का मसला है, कारोबार का मसला है, या समाज इस तरीके का नहीं है कि हम मक्का मुकर्रमा नहीं जा सकते। दोस्तों को कयामत के दिन बारगाह इलाही में जब बारी ताला जैस रूह के सामने पेशी होगी तो फिर क्या होगा? ये छोटे छोटे से मसाइल हमें जो है रब्बे जलाल की बारगाह में पार नहीं करा सकते, हमें वहां से बचा नहीं सकते। इसलिए पहली कोशिश ये हो कि जब अल्लाह ताला ने मुझ पर हज को फर्ज फरमा दिया है, मैं पक्की नियत करूं, और नियत करने के साथ साथ जो चीजें जरूरी है उन जरूरी कार्रवाइयों को पूरा करूं, और वहां तक पहुंचने के लिए जो हो सकता है वो करूंगा, और अल्लाह ताला से खूब माफी मांगूंगा कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी सारी कार्रवाइयों को पूरा करने के बाद भी मेरी किस्मत में रब्बे जलाल के घर को देखना नसीब ना हो। ये चीज दोस्तों हमारी जिंदगी में नहीं होना चाहिए। और उसके बाद ये सारी चीजें छोटे छोटे से बहाने हैं, और इन हीले बहानों को दूसरों छोड़ करके अल्लाह ताला की बारगाह में जो भी हो सकता है उसको पूरा करना चाहिए। लेकिन उसी के साथ साथ जिन लोगों के ऊपर हज फर्ज है, जहां इतने सारे फजाइल हैं, वहीं उसकी वाइदे भी हैं, और बहुत सख्त वाइदे हैं। अब बल्कि जो लोग हज को जा रहे हैं वो वापस आकर के ये कहते हैं कि जितना जल्द से जल्द हो सके उतना जल्द हज हज के लिए जाना चाहिए। पिछले जमानों में ऐसे हुआ करता था, सारी शादियां हो गई और कारोबार का सारा मसला निपट गया, अब जो क्या काम बचा है, घर और मस्जिद बची है, अब चलो हज के लिए। ऐसा नहीं है, बल्कि जमाने जिस तरीके से बदले हैं उस तरीके से अहवाल भी बदले हैं। अब हमें जितना जल्द से जल्द हो सके उतना जो है हमें इस चीज के अंदर जो है जल्दी करना चाहिए। दूसरी बात जो वाहिद थी वो ये है कि अगर
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن لوگوں کے اوپر حج فرض ہے اور اس کی نیت بھی نہیں ہے, حج پر جانے کی کوئی نیت نہیں ہے, ضروری کاروائیوں کو بھی اس نے پورا نہیں کیا, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, لا ابالی, اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر کے مرے یا نصرانی ہو کر کے مرے. ایک ایمان والا ہونے کی حیثیت سے ساری عمر اس نے نماز میں, روزوں میں اور اس طریقے سے عبادتوں کے اندر گزاری, لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر حج کو فرض فرمایا, حج کے لیے وہ نہیں گیا, ہیلے بہانے کرتا رہا, کبھی عمر اس طریقے کی نہیں ہے, کبھی اتنی عمر میری نہیں ہوئی کہ میں حج کو چلا جاؤں, ضروری 50-60 سال کے بعد حج کے لیے جاؤں. جو لوگ وہاں سے آتے ہیں اب ان سے پوچھو کہ اس عمر کے اندر حج کے لیے جانا کیسا ہے, آپ نے کیا محسوس کیا, تو خود آپ کو بتائیں گے کہ جتنا جلد سے جلد ہو سکے جوانی کے اندر آپ کو جانا چاہیے, کہ اتنا آپ کو چلنا پڑے گا اور اتنی ساری چیزوں کو جو پورا کرنا ہے اور اتنے بڑے مجمع کے اندر آپ کو اپنی جگہ کو تلاش کرنا ہے. اس زمانے میں کچی چیزیں ہوا کرتی, زمین ہوا کرتی تھی, اب تو ساری چیزیں پکی ہو گئی ہیں, آپ کو وہاں چلنا پڑے گا اور اس سارے جو ہے صفا مروہ کی صحیح جو آپ کو پورا کرنا ہے اور اس طریقے سے عرفات میں جانا ہے, مزدلفہ میں جانا ہے اور بھاری مجمع کے ساتھ جانا ہے. وہاں لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ماں باپ دونوں گئے ہوئے ہیں اور بڑی عمر میں گئے ہیں, تو آدھا وقت دونوں کو تلاش میں گزرا ہے, کیسے کہ چاچا الگ رو رہے ہیں, چاچی الگ رو رہی ہے کہ وہ کہاں ہے اور وہ کہاں ہے, تو ایسا نہیں ہوتا ہے, بلکہ آپ جتنا جلدی جائیں, کم عمر میں جائیں, جوانی میں چلے جائیں, تو پھر کیا ہوگا, آسانی کے ساتھ ساری چیزوں کو آپ پہچان سکیں گے, ساری جگہوں کو پہچان سکیں گے, ورنہ آپ کہیں گے سارے دروازے تو ایک جیسے ہیں, آپ کہیں اس سے نکلا ہوں یا اس سے نکلا ہوں, ایسا نہیں, بلکہ یا تو سارے دروازے ہیں جیسے آپ کو, اگر آپ اس عمر میں جائیں گے کہ جہاں ساری چیزوں کو آپ اچھی طریقے سے پہچان سکیں, دیکھ سکیں, تو پھر کیا ہوگا, ان چیزوں کو تلاش کرنے کے اندر آپ کا زیادہ وقت نہیں گزرے گا, بلکہ آپ جس کام کے لیے گئے ان عبادتوں کے اندر آپ کا زیادہ وقت گزرے گا. اب چیزوں کو تلاش کرنے کا وقت جو ہے اب نہیں ہے, بلکہ آپ عبادتوں کرنے کا وقت جو ہے وقت ہے, آپ بیت اللہ کے اندر جائیں, جتنا ہو سکے اتنا طواف کریں, اسی طریقے سے عمرہ کریں, جتنا ہو سکے اتنے عمرہ کریں, ایک دن میں دو عمرہ کریں, لیکن یہ چیزیں کب ہوئی کہ آپ کے اندر اتنی استطاعت ہے, بدن میں اتنی طاقت ہے کہ آپ اتنا چل سکتے ہیں, اتنا آپ جو ہے آپ برداشت کر سکتے ہیں, اتنا آپ تھک سکتے ہیں, تو پھر کیا ہوا, آسانی کے ساتھ جو آپ ایک دن میں دو عمرہ کر رہے ہیں, ایک دن میں ایک عمرہ کریں, اگلے دن پھر دوسرا عمرہ کریں, اس کے بعد تیسرا عمرہ کریں, اپنے ماں باپ کے نام سے کریں, جو لوگ جو ہے زندگی جو ہے انتقال کر چکے ہیں ان کی طرف سے آپ جو ہے عمرہ کریں, جو لوگ وہاں نہیں جا سکتے ابھی حیات ہے ان کی طرف سے آپ عمرہ کریں, لیکن یہ چیز آپ کی جو ہے صحت کے اوپر جو ہے زیادہ چیزیں منحصر کرتی ہیں, کہ آپ کی صحت اس لائق ہے کہ آپ اس عمر میں گئے ہیں یہ ساری چیزوں کو برداشت کر سکتے ہیں, اتنی استطاعت آپ کے اندر ہے, اتنی طاقت آپ کے اندر ہے کہ آپ اتنا چل سکتے ہیں, اتنی چیزوں کو آپ برداشت کر سکتے ہیں, تو کیا ہوگا, اپنا بھی عمرہ آپ نے کر لیا, گھر والوں کی طرف سے کر لیا, اور اپنی جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں ان کی طرف سے آپ نے عمرہ کر لیا. یہ چیزیں کب ممکن ہوئی, کہ جب آپ ایسی عمر میں گئے ہیں کہ آپ آسانی کے ساتھ آپ کی صحت جو ہے آپ کا ساتھ دے رہی ہے, اور بیت اللہ شریف میں نماز پڑھنے کا ثواب 100,000 نماز پڑھنے کا ثواب ہے, ایک سبحان اللہ کا ثواب 100,000 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے کا ثواب ہے, اس لیے کہا جاتا ہے کہ عمرہ کرنے کے لیے ممکن ہو آپ رمضان میں چلے جائیں, ایک رمضان وہاں پر گزارنے کا ثواب 100,000 رمضان وہاں پر گزارنے کا ثواب ہے, ایک رمضان جب آپ نے وہاں پر گزارا ہے اور پورے 30 دن کا آپ نے روزے رکھے ہیں, تو یہ روزہ آپ کا حرم شریف کا ہے, اور حرم شریف کے ایک نماز کا ثواب, ایک روزے کا ثواب, ایک رمضان کا ثواب 100,000 رمضان کا ثواب ہے, تو کتنا ثواب آپ لے کر کے آئے ہیں, آپ ساری زندگی کے اپنے گناہوں کو بھول کر کے آئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ یہ ہر ایک کو یہ موقع عطا فرمائے, تو یہ ہیلے اس طریقے سے ہیلے بہانے بنانا کہ ابھی ہمارا ماحول نہیں ہے, ہم اس چیز کی استطاعت نہیں رکھتے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ, حضرت عباس رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں,
और अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई लगे। इंतकाल के वक्त में यूं फरमा रहे, मुझे किसी चीज का गम नहीं है सिवाय एक चीज का कि मैंने पैदल हज नहीं किया है। पैदल हज करने का सवाब, एक कदम का सवाब 700 नेकी, एक कदम पैदल हज करने का सवाब 700 नेकी और हरम शरीफ की एक नेकी 700 एक लाख नेकी के बराबर है। तुम सातों को एक एक लाख से जब हम जरब देंगे तो फिर नेकी उसकी कहां पहुंचेगी। इसलिए दोस्तों अल्लाह ताला हर किसी को अपने घर की ज्यारत नसीब फरमाए, अल्लाह ताला कहने सुनने से अमल की तौफीक अता फरमाए।